ऐसा कौन सा डॉग है जिसको पूरा दिन भूख लगी रहती है और इसको खाना चबाना बिल्कुल भी नहीं आता? ये ऐसे खाता है जैसे वैक्यूम क्लीनर खाता है। और अगर आपके घर पे चोर आ जाए तो ये उसके साथ भी खेलना शुरू कर सकते हैं। ये एक राइट डेफिनेशन होते हैं ओवर फ्रेंडली डॉग के। मैं बात कर रहा हूँ लेब्राडोर की। ये एक बेस्ट फैमिली डॉग है और 8-10 महीने तक आपको इतना परेशान करेंगे कि आपको लगेगा कि आप इसको अडॉप्शन पे दे दो। बट धीरे धीरे आपको समझ आ जाता है कि ये आपकी लाइफ का सबसे बेस्ट पार्ट है और बेस्ट फ्रेंड है। इनको गार्ड डॉग तो नहीं बोल सकते पर बेस्ट फैमिली डॉग जरूर बोल सकते हैं। बट इनको घर से भागने की बड़ी गंदी आदत होती है और ये भोंदू एक नंबर के होते हैं।